नई वाली BMW M5 CS ने प्रूव कर दिया है कि आखिरकार BMW अपनी सुपर कार क्यों नहीं बनाती। ये बात है नूबरगिंग टैग की, जहां पे ऑडी RS जैसे सुपर कार को इस टैग पर एक लैप कंप्लीट करने में 8.34 सेकंड लगते हैं, वहीं BMW को जस्ट 7 मिनट 29 सेकंड, तो अभी तक ही फास्टेस्ट सेडान है। इसके साथ ये कार फरारी 458, एस्टन मार्टिन V12, मर्सिडीज बेंज SLS जैसी सुपर कार से 10 सेकंड फास्ट है, जो कि पॉसिबल करता है इसके 4.4 लीटर के ट्विन टर्बो V8 इंजन के से 635 हॉर्स पावर और 750 Nm का पावर प्रोड्यूस करता है। ऐसी और BMW के वीडियोस देखने के लिए मुझे फॉलो कर लो।